अब हम जाने कहाँ लकी नहीं बनी ना बेटा खाना यार, ये सऊदीया में इतने हम लोग गए थे, इतने बर्तन होते सऊदीया में। बेटा खाना खिला दिया यार देखो, मैं आजकल कंगाल वो हूँ, हमारी पेमेंट रुकी हुई है जो बाहर से आती है ना। यार ऐसा मेरा मम्मा कह नहीं लेके आओ मेरे लिए। अरे यार याद आ गया, अब आया हूँ काम से, मम्मा ने काम ही नहीं करा। एक बेडशीट लेके आना, बेडशीट कवर नहीं होता फुल साइज का जो प्लास्टिक वाला होता है, अब मालूम करते ना। ओहो बेडशीट। चलो भाई मुंह काला करके बाहर निकले, कुछ लिया नहीं, माइक्रोवेव लेना है भाई को। आज कराची घुमा भाई मैं कह रहा हूँ तुमसे, जो अपना खाना जो है वो मुझे दिखा, मैं बनवा दूँ। मुझे 20,000 दे, 10,000 तो मुझे दिए, मैं बनवाता हूँ। अबे 1000 में बन जाएगा, मैं गारंटी दे रहा हूँ 1000 में। वो तुम्हारा खाना पकाना गर्म करना वो तो सॉल्व हो गया मामला। क्या हुआ है इसमें, क्या हुआ है? धमाका हुआ है, वो भी हो जाएगा, बन जाएगा। शीशा टूट गया, वो बन जाएगा, वो शीशा टूट गया, वो रिपेयर हो जाएगा। अभी पड़ा हुआ है घर पे, पड़ा हुआ है, अंडा की प्लेट फट गई। अब वो घर में पड़ा हुआ है, नहीं पड़ा हुआ? और पीछे से बस आग लग गई भाई आगे घर में पड़ा हुआ है, घर में ही पड़ा है। तो घर में नहीं है ना, वो दिया हुआ है दुकान वाले को। दुकान वाले को दिया है, कहाँ सफरों पे दिया है? देख कितना खाली पड़ा हुआ है, पहले कितना भरा होता था मेट्रो यार। उससे वापसी ले लो, मैं बनवाता हूँ। वहाँ कहाँ लिया है 5? चलिए लो यार, ले जाके जान छुड़ाओ। कहाँ पे? इम्तियाज़ में आया ना, अभी मेट्रो में देख रहे थे इम्तियाज़ में। यार मुझे इससे जो है ये बहुत छोटा लग रहा है, थोड़ा सा अगर बड़ा मैं आऊँ नहीं। सर अगर ऑप्शन आपको यही चाहिए, ग्रिल माइक्रोवेव कन्वेक्शन के साथ, तो आपको यही साइज में। यार मैं 2 दिन पहले तो ये फोन तो कह रहे हैं सब चीज़ें ग्रिल के साथ माइक्रोवेव मिल जाएगा बड़े साइज में, 45 लीटर तक आपको मिल जाएगा, लेकिन वो अभी आउट ऑफ स्टॉक है। इसके अलावा अगर आप चाह रहे हैं बेकिंग, माइक्रोवेव और ग्रिल, 3 ऑप्शन मिले तो वो आपको 30 लीटर में ही मिलेगा हमारे पास। इससे मैं ये लेते हैं, ये लेते हैं, ये भी अच्छा है भाई। अच्छा, मेट्रो से कंपेयर करें तो इम्तियाज़ के रेट थोड़े कम है इलेक्ट्रॉनिक मार्केट में जो है। मिसाल पे ये अगर मैं माइक्रोवेव देख रहा हूँ 34 का है, तो यही चीज़ वहाँ पे 40 की आपको मिलेगी। तो ऐसा इसलिए इम्तियाज़ में इलेक्ट्रॉनिक मार्केट जो है, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें जो हैं कंप्लाइंस वगैरह, वो थोड़ी यहाँ सस्ती हैं। प्रोग्राम का प्रोग्राम कैंसिल हुआ? कैंसिल नहीं हुआ है अभी, अभी लेंगे भाई 2 दिन बाद। फिर स्टॉक ज़्यादा आ रहा है। अभी हम आए हुए लकी वन में, हाँ, तो वहाँ स्टॉक ज़्यादा आया हुआ है, कह रहे 2 दिन बाद फिर ज़्यादा आएगा तो फिर लेंगे। अभी भाई को ये टेबल पसंद नहीं, ये खाने वाने के लिए भाई, जैसे मरीज़ होते हैं, बुढ़ापा, तेरे तो बुढ़ापा आ गया, बैठे बैठे वो के खाना। अच्छी लग रही है टेबल, तो लो अच्छी लग रही है। तो किस पर्पज़ के लिए? खाने के लिए? मतलब किस पर्पज़ के लिए? ऐसी चीज़ें रखें, कोई चीज़ रखते हैं इसमें, गुलदस्ता लग रहे हैं यहाँ पे। इतना बड़ा घर है बड़ा भाई टेबल कौन सी बड़ी है? टेबल बड़ी नहीं है, मगर ये चलो आप देख लो, अगर 2000 में सस्ती है ना, 2000 में तो बुरी। हाँ नहीं, अच्छी वैसे है, अच्छी स्टाइलिश है। 2500 में बुरी नहीं। हाँ अच्छी स्टाइलिश है, ले लो कुछ दिन के लिए, बच्चों के लिए बैठने के लिए। ये है लकी वन में ना। या मैं ये और चीज़ दिखता हूँ, टूल वूल।